भी जैसे एक 2.5 ईयर्स 2.5 साल की बच्ची आई थी। 2 बार उसे सीवियर ब्रोंकाइटिस से एडमिट करना पड़ा था। जब डिटेल्स में मैंने जब देखा तो टेम्परेरीली तो उसे नेबुलाइजेशन या आईवी स्टेरॉइड्स, एंटीबायोटिक्स और ये 4-5 बार ऑलरेडी दे चुके हैं। टेम्परेरीली वो ठीक भी हो गई है, लेकिन वापस जब भी कभी बदल होते हैं तो तुरंत उसे प्रॉब्लम होता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो जो उसके नाक में जो नाकपुड़ियाँ होती है, काफ़ी एलर्जी की वजह से इन्फ्लेम्ड है। मदर को साइनस की प्रॉब्लम है। मौसी लेके आई थी तो उसकी आंखों के नीचे काफ़ी काला है, अंदर से बदल है। तो हर एक नेक्स्ट जनरेशन में जो एलर्जेंस होते हैं, धूल के कीटाणु, परागकण, इसकी पोटेंसी बढ़ गई है। और इसकी वजह से अभी नए जनरेशन्स में इवन फूड एलर्जी से लेके ये जो बालदमा, फिर साइनस, एक्जिमा, चमड़ी की बीमारियाँ, ये काफ़ी बढ़ती जा रही है और उसकी सीवियरिटी बढ़ती जा रही है। नाक की हड्डी की प्रॉब्लम्स, आँखों की एलर्जी, इवन जिनको हवा में बदलने के बाद सर्दी खांसी होती है, उसमें से 95% बच्चे ऐसे आँख को ये करते रहते हैं, रब करते रहते हैं, मचलते रहते हैं। तो ये अंदर के अंदर आगे चल के सीवियर वर्नल केराटोकंजंक्टिवाइटिस बोल के आँख की एलर्जी होके उनकी पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ होती है, तो वो भी हमें रोकना चाहिए। और फिर बड़प्पन का दमा, नाक की प्रॉब्लम्स, साइनोसाइटिस, स्नोरिंग, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, उसके भी कॉम्प्लिकेशंस हैं, ब्लड प्रेशर से लेके पैरालिसिस से लेके हार्ट पे परिणाम होना, फिर कार्दमा, सीओपीडी, ये सब हम रोक सकते हैं। तो प्रॉपर उसकी जानकारी देके अगर उसके कुछ प्रिकॉशंस हम बताएंगे तो लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी फ़ायदा होता है।